नमस्कार साथियों। आज हम पढ़ेंगे रामधारी सिंह दिनकर जी की एक कविता। दिनकर जी की ये बहुत ही प्रसिद्ध कविता है और उतनी ही मारक कविता है। इस कविता की अपील उतनी ही शाश्वत है। जो मनुष्य के जीवन में समय और काल से परे जाकर वैसी की वैसी सार्थक नजर आती है किसी भी युग में और किसी भी मनुष्य के लिए। दिनकर जी कहते हैं कि नित्य जीवन के संघर्षों से जब टूट चुका हो अंतर्मन, तब सुख के मिले समंदर का रह जाता कोई अर्थ नहीं। नित्य जीवन के संघर्षों से जब टूट चुका हो अंतर्मन, तब सुख के मिले समंदर का रह जाता कोई अर्थ नहीं। और जब फसल सूख कर जल के बिन तिनका तिनका बन गिर जाए, फिर होने वाली वर्षा का रह जाता कोई अर्थ नहीं। जब फसल सूख कर जल के बिन तिनका तिनका बन गिर जाए, फिर होने वाली वर्षा का रह जाता कोई अर्थ नहीं। और संबंध कोई भी हो, लेकिन यदि दुख में साथ न दें अपना। संबंध कोई भी हो, लेकिन यदि दुख में साथ न दें अपना, फिर सुख में उन संबंधों का रह जाता कोई अर्थ नहीं। संबंध कोई भी हो, लेकिन यदि दुख में साथ न दे अपना, फिर सुख में उन संबंधों का रह जाता कोई अर्थ नहीं। और छोटी छोटी खुशियों के क्षण निकले जाते हैं रोज यहां। छोटी छोटी खुशियों के क्षण निकले जाते हैं रोज यहां, फिर सुख की नित्य परीक्षा का रह जाता कोई अर्थ नहीं। जब छोटी छोटी खुशियों के क्षण निकले जाते हैं रोज यहां, फिर सुख की नित्य परीक्षा का रह जाता कोई अर्थ नहीं। और मन कटु वाणी से आहत हो, भीतर तक छलनी हो जाए। यदि मन कटुवाणी से आहत हो, भीतर तक छलनी हो जाए, फिर बाद कहे प्रिय वचनों का रह जाता कोई अर्थ नहीं। फिर बाद कहे प्रिय वचनों का रह जाता कोई अर्थ नहीं। और सुख साधन चाहे जितने हो, पर काया रोगों का घर हो। सुख साधन चाहे जितने हो, पर काया रोगों का घर हो, फिर उन अनगिनत सुविधाओं का रह जाता कोई अर्थ नहीं। सुख साधन चाहे जितने हो, पर काया रोगों का घर हो, फिर उन अनगिनत सुविधाओं का रह जाता कोई अर्थ नहीं। नित्य जीवन के संघर्षों से जब टूट चुका हो अंतर्मन, तब सुख के मिले समंदर का रह जाता कोई अर्थ नहीं। और जब फसल सूख कर जल के बिन तिनका तिनका बन गिर जाए, फिर होने वाली वर्षा का रह जाता कोई अर्थ नहीं। नित्य जीवन के संघर्षों से जब टूट चुका हो अंतर्मन, तब सुख के मिले समंदर का रह जाता कोई अर्थ नहीं। धन्यवाद।